तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं जख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियां भर भर के नमक लाई थी। तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं जख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियां भर भर के नमक लाई थी। और ही तरह की आंखें थी तेरे चेहरे पर, तू किसी और सितारे से चमक लाई थी। तेरी आवाज़ ही सब कुछ थी मुझे मौन से जहाँ, क्या करूँ मैं कि तू बोली ही बहुत कम मुझसे। तेरी चुप से ही ये महसूस किया था मैंने, जीत जाएगा किसी रोज़ तेरा गम मुझसे। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक मुझे खाता था मगर तू चुप थी। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक खाता था मगर तू चुप थी। वही अंजाम था जो इश्क का आगाज़ से है, तुझको पाया भी नहीं था कि तुझे खोना था। चली आती है यही रस्म कई सदियों से, यही होता है यही होगा यही होना था। पूछता रहता था तुझसे कि बता क्या दुख है, और मेरी आंख में आंसू भी नहीं होते थे। मैंने अंदाजे लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू भी नहीं होते थे। जिसका डर था मैंने अंदाजे लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू ही नहीं होते थे। जिसका डर था मुझे मालूम पड़ा लोगों से, फिर वो खुशबख्त पलट आया तेरी दुनिया में, जिसके जाने पे मुझे तूने जगह दी दिल में। मेरी किस्मत में ही जब खाली जगह लिखी थी, तुझसे शिकवा भी अगर करता तो कैसे करता। मैं वो सब्ज़ा था जिसे रोन दिया जाता है, मैं वो जंगल था जिसे काट दिया जाता है, मैं वो दर था जिसे दस्तक की कमी खाती है, मैं वो मंजिल था जहाँ टूटी सड़क जाती है। तुझसे शिकवा भी अगर करता तो कैसे करता। मैं वो सब्ज़ा था जिसे रोन दिया जाता है, मैं वो जंगल था जिसे काट दिया जाता है, मैं वो दर था जिसे दस्तक की कमी खाती है, मैं वो मंजिल था जहाँ टूटी सड़क जाती है, मैं वो घर था जिसे आबाद नहीं करता कोई, मैं तो वो था कि जिसे याद नहीं करता। मैं वो घर था जिसे आबाद नहीं करता कोई, मैं तो वो था कि जिसे याद नहीं करता कोई। खैर इस बात को तो छोड़ बता कैसी है, खैर इस बात को तू छोड़ बता कैसी है। तूने चाहा था जिसे वो तेरे नज़दीक तो है, खैर इस बात को तू छोड़ बता कैसी है। तूने चाहा था जिसे वो तेरे नज़दीक तो है, कौन से गम ने तुझे चाट लिया अंदर से, आजकल फिर से तू चुप रहती है सब ठीक तो है। हम मिलेंगे कहीं अजनबी शहर की ख्वाब होती हुई शाहराहों पे, और शाहराहों पे फैली हुई धूप में एक दिन हम कहीं साथ होंगे। वक्त की आंधियों से अटी सातों पर से मट्टी हटाते हुए, एक ही जैसे आंसू बहाते हुए। हम मिलेंगे घने जंगलों की हरी घास पर, और किसी शाखे नाजुक पे पड़ते हुए बोझ की दास्तानों में खो जाएंगे। हम सनोबर के पेड़ों के नौकीले पत्तों से सदियों से सोए हुए देवताओं की आंखें चबो जाएंगे। हम मिलेंगे कहीं बर्फ के बादलों में घिरे पर्वतों पर, 5 कब्रों में लेटे हुए कोह पैमाओं की याद में नज़्म कहते हुए जो पहाड़ों की औलाद थे, और उन्हें वक्त आने पे माँ बाप ने अपनी आगोश में ले लिया। हम मिलेंगे कहीं शाह सुलेमान के उर्स में, हौज की सीढ़ियों पर वुज़ू करने वालों के शफ़ाफ चेहरों के आगे, संगे मरमर से आरास्ता फर्श पर पैर रखते हुए, आह भरते हुए, और दरख्तों को मन्नत के धागों से आज़ाद करते हुए हम मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं नारमैंडी के साहिल पे आते हुए, अपने गुम गश्त रस्तों की खाके सफ़र से अटी वर्दियों के निशान देखकर, मराकश से पलटे हुए एक जर्नैल की आखिरी बात पर मुस्कुराते हुए, एक जहां जंग की चोट खाते हुए हम मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं रूस की दाश्ताओं की झूठी कहानी पे, आंखों में हैरत सजाए हुए, शाम लेबनान बैरूत की नरगसी चश्मूरों की आमद के लोगों पे हंसते हुए, खूनी कजियों से मफलूज अल्बानिया के पहाड़ी इलाकों में मेहमान बनकर मिलेंगे। हम मिलेंगे एक मुर्दा ज़माने की खुश रंग तहजीब में जज्ब होने के इम्कान में, एक पुरानी इमारत के पहलू में उजड़े हुए लान में,
اور اپنے اسیروں کی راہ دیکھتے 5 صدیوں سے ویران زندان میں ہم ملیں گے تمناؤں کی چھتریوں کے تلے، خواہشوں کی ہواؤں کے بے باک بوسوں سے چھلنی بدن سونپنے کے لیے راستوں کو۔ ہم ملیں گے زمیں سے نمودار ہوتے ہوئے 8ویں بر اعظم میں اڑتے ہوئے ایک قالین پر۔ ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائمالی کے جام ہاتھ میں لیں گے، اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اندر اتاریں گے، اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھلدی تپئیں، فتح پار کیا ہے، فتح پار کیا ہے۔ ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائمالی کے جام ہاتھ میں لیں گے، اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اندر اتاریں گے، اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھلدی تپئیں، فتح پار کیا ہے، فتح پار کیا ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھلدی تپئیں، فتح پار کیا ہے، فتح پار کیا ہے۔ ہم ملیں گے باغ میں، گاؤں میں، دھوپ میں، چھاؤں میں، ریت میں، دشت میں، شہر میں، مسجدوں میں، کلیسوں میں، مندر میں، محراب میں، چرچ میں، موسلا دھار بارش میں، بازار میں، خواب میں، آگ میں، گہرے پانی میں، گلیوں میں، جنگل میں۔ ہم ملیں گے کہیں باغ میں، گاؤں میں، دھوپ میں، چھاؤں میں، ریت میں، دشت میں، شہر میں، مسجدوں میں، کلیسوں میں، مندر میں، محراب میں، چرچ میں، موسلا دھار بارش میں، بازار میں، خواب میں، آگ میں، گہرے پانی میں، گلیوں میں، جنگل میں، اور آسمانوں میں، کونوں مکان سے پرے غیر آباد سیارہ آرزو میں، صدیوں سے خالی پڑی بینچ پر، جہاں موت بھی ہم سے دستوں گریبان ہوگی تو بس 1-2 دن کی مہمان ہوگی۔ صبح روشن تھی اور گرمیوں کے تھکا دینے والے دنوں میں ساری دنیا سے آزاد ہم مچھلیوں کی طرح میلی نہروں میں غوطے لگاتے، اپنے چہرے پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو، اپنے چہرے پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو۔ کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہم نے جو عہد ایک دوسرے سے لیے تھے، اس کے دھندلے سے نقشے آج بھی میرے دل پر کہیں نقش ہیں۔ خدا روز سورج کو تیار کر کے ہماری طرف بھیجتا تھا، اور ہم سایہ کفر میں ایک دوسرے کے چہرے کی تابندگی کی دعا مانگتے تھے۔ اس کا چہرہ کبھی میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو سکا، اس کا چہرہ اگر میری آنکھوں سے ہٹتا تو میں کائناتوں میں پھیلے ہوئے ان مظاہر کی تفہیم نظموں میں کرتا کہ جس پر بضد ہیں یہ بیمار، جن کو خود اپنی تمناؤں کی آتماؤں نے اتنا ڈرایا کہ ان کو حبس کے قفس میں محبت کی کرنوں نے چھونے کی کوشش بھی کی تو یہ اس سے پرے ہو گئے۔ ان کے بس میں نہیں کہ یہ محسوس کرتے ایک محبت بھرے ہاتھ کا لمس جس سے انکار کر کر کے ان کے بدن کھردرے ہو گئے۔ ایک دن جو خدا اور محبت کی ایک قسط کو اگلے دن پر نہیں ٹال سکتے، خدا اور محبت پہ رائے زنی کرتے تھکتے نہیں، اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو، آدمی پڑھ کے حیران ہو۔ اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو، آدمی پڑھ کے حیران ہو، جس کو یہ علم کہتے ہیں اس علم کی بات ہو۔ فلسفہ، دین، تاریخ، سائنس، سماج، عقیدہ، زبانیں، معاشی مساوات، انسان کے رنگ و عادات و اطوار، ایجاد، تقلید، امن، انتشار، لینن کی عظمت کے قصے، فطری بلاؤں سے اور دیوتاؤں سے جنگ، صلح نامہ لیے تیز رفتار گھوڑوں پہ سہنے سپاہی، نظریہ سماوات میں کانٹ نے کیا کہا اور اس کے جرابوں کے فیتوں کی ڈبیا، کیمیا کے خزانوں کا منہ کھولنے والا بابل کون تھا جس نے پارے کو پتھر میں ڈھالا، اور ہرشل کی آنکھیں جو بس آسمانوں پہ رہتی، کیا وہ انگلینڈ کا محسن نہیں؟ سمندر کی تسخیر اور اٹلانٹک پہ آبادیاں، مچھلیاں کشتیوں جیسی کیوں ہیں، اور رافیل کے ہاتھ پر مٹی کیسے لگی؟ یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی؟ پچھلے 10 سال سے اس کی آواز تک میں نہیں سن سکا۔ یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی؟
पिछले 10 साल से उसकी आवाज़ तक मैं नहीं सुन सका और ये पूछते हैं कि हैगल के नज़दीक तारीख क्या है। एक आखिर पे एक नज़्म है, एक और नज़्म देखिए। तुम अकेली नहीं हो सहेली, तुम अकेली नहीं हो सहेली जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुम अकेली नहीं हो सहेली जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुमसे पहले भी ऐसा ही ख्वाब झूठी तसल्ली में जान दे चुका है। तुम्हें भी वो एक दिन कहेगा कि वो तुमसे पहले किसी को ज़बान दे चुका है। तुम अकेली नहीं हो सहेली जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुमसे पहले भी ऐसा ही ख्वाब झूठी तसल्ली में जान दे चुका है। तुम्हें भी वो एक दिन कहेगा कि वो तुमसे पहले किसी को ज़बान दे चुका है। वो तो शायर है और साफ ज़ाहिर है, शायर हवा की हथेली पे लिखी हुई वो पहेली है जिसने अबद और अज़ल के दरीचों को उलझा दिया है। वो तो शायर है, शायर तमन्ना के सहरा में रम करने वाला हिरन है, शोभदा साज सुबह की पहली किरण है, अदब गाहे उल्फत का मेमार है और ख़ुद अपने ख्वाबों का गद्दार है। वो तो शायर है, शायर को बस फ़िक्र लौह कलम है, उसे कोई दुख है किसी का न गम है। वो तो शायर है, शायर को क्या खौफ मरने से, शायर तो खुद शाह सवार अजल है। उसे किस तरह टाल सकता है कोई कि वो तो अटल है। मैं उसे जानती हूँ सहेली, वो समंदर की वो लहर है जो किनारों से वापस पलटते हुए मेरी खुरदरी एड़ियों पर लगी रेत भी और मुझे भी बहा ले गया। वो मेरे जंगलों के दरख्तों पे बैठी हुई शहद की मक्खियाँ भी उड़ा ले गया। वो समंदर की वो लहर है जो किनारे से वापस पलटते हुए मेरी खुरदरी एड़ियों पर लगी रेत भी और मुझे भी बहा ले गया। वो मेरे जंगलों के दरख्तों पे बैठी हुई शहद की मक्खियाँ भी उड़ा ले गया। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशीदी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशीदी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। खुदा की कसम खा के कहती हूँ वो जो भी कहता रहे वो किसी का नहीं। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशीदी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। खुदा की कसम खा के कहती हूँ वो जो भी कहता रहे वो किसी का नहीं। सहेली मेरी बात मानो, तुम उसे जानती ही नहीं, वो खुदाए सिपाहे सुखन है और तुम एक पत्थर पे नाखून से लिखी हुई उसी की ही एक नज़्म।